Today we will start with, you see, in the last lecture we have finished with quantum numbers. There are four quantum number: principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number, and spin quantum number. Today we are starting with the shapes of orbital. Shapes of orbital. Now first one in that we'll have here shape of s orbital. Shape of s orbital. Now we know that L has a different value. You know, L is called as azimuthal quantum number. L can have the values like what? 0, 1, 2, 3. L 0 means what? S. L 1 means what? P. L 2 means what? D. And L 3 means what? F. Symbol of the subshell. L 0 means S. L 1 means P. L 2 means D. And L 3 means F. Subshell. So now we'll say shape of the s orbital. Now for s orbital we know that l equal to 0 means with subshell s, because see, l equal to 0 means s subshell. Now if l equal to 0, if L equal to 0, M, what is the formula for M? Minus the formula of the M. Minus L to plus L. The formula of the M is minus L to plus L. So if L equal to 0, M will have the value from minus 0 to plus 0. So M will have only one zero, only one value. So if L equal to 0, M is also equal to 0, correct? So if L equal to 0, M equal to 0, and M indicates orientations. Of orbital. M indicates orientation of orbital. M indicates orientation of orbital. Since M equal to 0, since M equal to 0, S orbital will have only one orientation. See here, what is M? If L is an azimuthal quantum number, M is a magnetic quantum number, M indicates what? Orientation of the orbitals. M indicates the orientation of the orbitals. So since M equal to 0, because for M we are having only one value. For M we are having only one value. So since M equal to 0, S orbital will have only one orientation. The S, agar hamara electron S orbital mein rahega, to S orbital ko ek hi orientation na kaun sa? So S orbitals are S orbitals are spherically symmetrical. मतलब जो हमारे S orbitals है, S orbital का shape कैसा रहेगा? Sphere shape.
s orbital will have which shape? Sphere. Sphere मतलब like a ball. जैसे हमें पहले हम लोगों ने क्या बोला था कि orbital circular होते हैं, गोल गोल होते हैं, पर अभी orbital गोल नहीं, orbital कैसे हो गए? Spherical मतलब sphere shape हो गए. Orbital will have the sphere shape. So s orbitals are spherically symmetrical. अब देखो for example 1s orbital. 1s orbital. अगर हमें 1s orbital का डायग्राम ड्रॉ करना रहेगा तो अभी इलेक्ट्रॉन कैसा रहेगा? इलेक्ट्रॉन विल बी इन द 3D स्पेस. इलेक्ट्रॉन कैन बी अलोंग द x एक्सिस, इलेक्ट्रॉन कैन बी अलोंग द y एक्सिस एंड इलेक्ट्रॉन कैन बी अलोंग द z एक्सिस. बिकॉज अभी इलेक्ट्रॉन एक सर्कुलर पाथ में नहीं रहेगा, एटम के न्यूक्लियस के आजू बाजू में इलेक्ट्रॉन कहाँ पे भी रहेगा. तो अगर ये हमारा अगर न्यूक्लियस है, ये अगर हमारा न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस से बाजू वाला पूरा पार्ट कौन ऑक्यूपाई करेगा? इलेक्ट्रॉन ऑक्यूपाई करेगा. तो सेंटर में न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस का यहां से लेके यहां तक किसने पार्ट ऑक्यूपाई किया हुआ? इलेक्ट्रॉन ने ऑक्यूपाई किया. तो ये हमारा डायग्राम कौन से ऑर्बिटल के लिए हुआ? 1s ऑर्बिटल. और s ऑर्बिटल्स आर स्फेरिकली सिमेट्रिकल. सिमिलरली विल ड्रॉ डायग्राम फॉर Similarly, we will draw a diagram for 2s orbital. 2s orbital. X, Y and Z. देखो ये न्यूक्लियस है. न्यूक्लियस से बाहर क्या मिलेगा? इलेक्ट्रॉन. ये 1s ऑर्बिट हुआ. फिर बीच में 1s के बाद यहां पे लेके यहां से 2s ऑर्बिटल स्टार्ट होगा. 2s ये जो पार्ट रहेगा यहां पे भी इलेक्ट्रॉन मिलेगा. मतलब यहां पे सेंटर, ये हमारा कौन सा ऑर्बिटल है? 1s. तो यहां पे अभी अगर लेबलिंग करेगा तो सबसे इनर साइड में जो ऑर्बिटल्स है वो 1s है और ये बाहर वाला जो ऑर्बिटल है वो 2s है. और 1s और 2s के बीच में एम्प्टी स्पेस है. 1s और 2s के बीच में एम्प्टी स्पेस है. एम्प्टी स्पेस, वहां पे इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा. मतलब इलेक्ट्रॉन कहां पे मिलेगा? इस शेडेड रीजन में, वहां पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा. बाद में यहां पे शेडेड रीजन है, यहां पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन बीच वाले स्पेस में नहीं रहेगा. सिमिलरली और एक डायग्राम 3s का देखो. थ्री एस ऑर्बिटल का डायग्राम देखो. अगेन आई विल ड्रॉ हियर एज अ न्यूक्लियस. न्यूक्लियस के बाजू का पार्ट कौन ऑक्यूपाई करेगा? 1s. 1s के बाद यहां से लेके ये कौन रहेगा? 2s. और 2s के बाद यहां पे थोड़ा उसके बीच में स्पेस रहेगा. ये 3s है. तो यहाँ पे अगर डायग्राम देखोगे सबसे पहले न्यूक्लियस के बाजू में कौन सा ऑर्बिटल आ रहा है? 1s. उसके बाजू में यहाँ पे कौन सा ऑर्बिटल आ रहा है? 2s. और ये कौन सा ऑर्बिटल आएगा? 3s. सो ऑर्बिटल स्फेरिकल शेप है. तो 1s ऑर्बिटल, 2s ऑर्बिटल, 3s. और 1s और 2s के बीच में एम्प्टी स्पेस है. 2s और 3s के बीच में एम्प्टी स्पेस है. मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा. इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में होता है. इलेक्ट्रॉन हर जगह नहीं पाया जाता है.
इलेक्ट्रॉन एक पर्टिक्युलर ऑर्बिट मध्ये असेल, सगळ्या ठिकाणी इलेक्ट्रॉन बघायला मिळत नाही, मग या ऑर्बिट मध्ये इलेक्ट्रॉन, या एम्प्टी स्पेसला काय म्हणायचं ते बघू आपण. Yes, now we'll have a nodes. Now what is a node? Nodes matlab the place. Where. The. Probability. Of. Finding electron is zero. The place where the probability of finding electron is zero. जहां पे इलेक्ट्रॉन मिलने की probability zero है, that part is called as what? Node. That part is called as a node. And here number of spherical nodes, or spherical nodes are also called as what? Radial nodes, are given by the formula number of spherical. What is node? The यहाँ पे जो मैंने empty space यहाँ पे दिखाई दिया था, empty space 1s और 2s के बीच में empty space है, 2s और 3s के बीच में एम्प्टी स्पेस है. तो एम्प्टी स्पेस जहां पे हमें इलेक्ट्रॉन नहीं मिल सकता है, जहां पे इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस बहुत कम है, दैट पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे? नोड्स. सो व्हाट इज अ नोड? द प्लेस वेयर द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन इज जीरो. जहां पे हमें इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, that part is called as a node. और यहाँ पे अलग टाइप के नोड्स है. पहले नोड्स कौन से है देखो, number of spherical nodes और number of radial nodes. spherical nodes और number of nodes का formula, spherical nodes के लिए formula क्या आएगा? n minus l minus 1. n is called as the principal quantum number, l is called as azimuthal quantum number, और यहाँ पे number one प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. तो ये हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर और ये हमारा एज्यूमुदल क्वांटम नंबर और ना एम नंबर है, करेक्ट. तो अभी हम लोग देखेंगे फॉर एस ऑर्बिटल, फॉर 1s ऑर्बिटल हाउ मेनी spherical or radial nodes are there? How many spherical or radial nodes are present? Okay. अभी 1s orbital. 1s orbital का मतलब n equal to 1, principal quantum number 1. और s मतलब l equal to 0. L equal to 0 मतलब which orbital? S orbital. यहाँ पे 1s, 1s मतलब प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 1, n इक्वल टू 1, और l इक्वल टू 0 मतलब विच ऑर्बिटल? s. एंड सो हियर रेडियल नोड, और आइदर यू कैन कॉल देम एज अ स्फेरिकल नोड, इज इक्वल टू n माइनस l माइनस 1, n इज 1, l इज 0, माइनस 1 इक्वल टू जीरो. देखो 1s ऑर्बिटल के लिए यह हमारा न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के बाजू में कौन आ रहा है? 1s ऑर्बिटल आ रहा है. यहाँ पे एम्प्टी स्पेस है क्या कुछ? न्यूक्लियस और 1s ऑर्बिटल, यह हमारा 1s ऑर्बिटल का डायग्राम. तो न्यूक्लियस और 1s के बीच में कुछ एम्प्टी स्पेस दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा, मतलब 1s ऑर्बिटल के लिए कोई भी एम्प्टी स्पेस नहीं है. सो जीरो. For two s orbital,
radial node or radial node or spherical node for 2s orbital, radial node or radial node or spherical node. What is the formula? N minus L minus 1. Abhi 2s orbital matlab 2, matlab principal quantum number 2. S L equal to 0. L equal to 0 means which orbital? S orbital. Okay, 2s, the N equal to 2. N equal to 2. L equal, S means L equal to 0. 0 minus 1. So 2 minus 1 will be 1. So देखो यहाँ पे 2s orbital के लिए यहाँ पे एक node मिला, एक node मिला. तो यहाँ पे देखो ये 1s orbital है, ये 2s orbital है. 1s और 2s के बीच में एक empty space आ रहा है. 1s और 2s के बीच में एक empty space आ रहा है, मतलब one empty space मतलब one node. मतलब अगर हम लोग 1s और 2s का डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे एक जगह ऐसी रहेगी कि जहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, तो कहाँ पे रहेगा? 1s और 2s के बीच में रहेगा. और 3s ऑर्बिटल देखो, मतलब n इक्वल टू 3. N equal to 3. S मतलब L equal to 0. And L equal to 0 means which orbital? S orbital. Again, we can use the diagram formula. Radial node. Spherical node is equal to N minus L minus 1. N minus L minus 1. N is equal to 3. L is 0. Minus 1. 3 minus 1 is 2. So for 3s orbital, number of spherical nodes are going to be 2. So dekho yahan pe number of spherical nodes 2 hai. Ye 1s orbital aur ye 2s orbital. Unke beech mein ek empty space aa gaya. ये 2s ऑर्बिटल और ये 3s ऑर्बिटल है, दोनों के बीच में एक एम्प्टी स्पेस आ गया. यहाँ पे कितने नोड्स है? ये एक नोड है और ये सेकेंड नोड है. दो एम्प्टी नोड्स आ गए, करेक्ट. सो 3s ऑर्बिटल के लिए एम्प्टी नोड्स कितने आ गए? दो एम्प्टी नोड्स है. ये एक नोड है, ये दूसरा नोड है, ये एक टू नोड. टू नोड्स, कौन से नोड्स है ये? टू स्फेरिकल और रेडियल नोड्स. तो ये हमें एस ऑर्बिटल के बारे में देखा. तो एस ऑर्बिटल में क्या देखा हमें? एल का वैल्यू जीरो. अगर एल जीरो रहेगा तो एम भी जीरो होता है. एम का एक ही वैल्यू है. एक ही वैल्यू का मतलब एस ऑर्बिटल विल हैव ओनली वन ओरिएंटेशन. मतलब अगर हमारा इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल में रहेगा तो एस ऑर्बिटल विल हैव ओनली वन ओरिएंटेशन. और वो कौन सा ओरिएंटेशन रहेगा? स्फेरिकली सिमेट्रिकल, मतलब गोल गोल रहेगा, स्पीयर शेप रहेगा. फिर हम लोगों ने 1s का, 2s का और 3s का डायग्राम ड्रॉ कर दिया और हमें क्या पता चलेगा? 1s ऑर्बिटल के लिए कोई भी एम्प्टी नोड, एम्प्टी स्पेस नहीं है, लेकिन 2s ऑर्बिटल के लिए एक एम्प्टी स्पेस है और 3s ऑर्बिटल के लिए टू एम्प्टी स्पेसेस है. तो ये हमें पता चला, करेक्ट. ओके, नाउ विल गो फॉर द शेप ऑफ द पी ऑर्बिटल. शेप ऑफ पी ऑर्बिटल, तो पी ऑर्बिटल के लिए क्या आएगा? देखो सबसे पहले एल इक्वल टू वन. एल इक्वल टू वन, एल इक्वल टू वन मीन्स विच ऑर्बिटल? पी ऑर्बिटल. एल इक्वल टू वन मीन्स पी ऑर्बिटल. देखो यहां पे हमने देखा था
कि एल का वैल्यू अगर वन रहेगा, एल का वैल्यू अगर वन रहेगा तो कौन सा ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल, यहाँ पे एल इक्वल टू वन मतलब पी ऑर्बिटल। और अगर इफ एल इज इक्वल टू वन देन एम, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर एम, माइनस एल टू प्लस एल। एम का फॉर्मूला क्या है देखो यहाँ पे, द फॉर्मूला ऑफ द एम इज माइनस एल टू प्लस एल, और एल का वैल्यू अगर वन रहेगा तो माइनस वन टू प्लस वन, माइनस वन टू प्लस वन मतलब माइनस वन जीरो एंड प्लस वन, मतलब अगर एल वन रहेगा तो पी ऑर्बिटल, फिर एम के वैल्यू थ्री वैल्यूज आ गए, थ्री वैल्यूज आ गए, थ्री वैल्यूज का मतलब थ्री थ्री ओरिएंटेशन, मतलब अगर हमारा इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में रहेगा तो पी ऑर्बिटल के लिए कितने ओरिएंटेशन रहेंगे, थ्री ओरिएंटेशन रहेंगे। तो नेक्स्ट आई विल से पी ऑर्बिटल्स p orbitals will have three orientation, p orbitals will have three orientation, मतलब p orbital के लिए हमारे पास तीन orientation रहेंगे, okay, p orbitals will have three orientations। बाद में शेप, मतलब अगर हमारा इलेक्ट्रॉन p orbital में रहेगा तो p orbital के लिए कितने orientation है, three orientation है, माइनस वन जीरो एंड प्लस वन। अभी यहाँ पे शेप, shape of p orbital is shape of the p orbital is dumbbell shape, मतलब p orbital देखो s orbital spherical थे लेकिन p orbital कैसे है देखो dumbbell shape है, dumbbell shape। then p orbitals are labeled as px, py and pz along the three axes x, y, z respectively। मतलब p orbital अगर रहेगा तो p orbital के पास जो हमारे तीन p orbitals है जिनका सिंबल क्या लिखा था, माइनस वन जीरो और प्लस वन, में हम कैसे लेबल करेंगे, px, py and pz। सो थ्री p orbitals आर लेबल्ड एज अ px, py and pz, px, py and pz, एंड द px, py, pz दे अलोंग व्हिच एक्सेस, x एक्सेस, y axis and z axis, they are along the x axis, y axis and z axis, correct। aur diagram agar main abhi yahan pe diagram draw karunga to x axis, y axis and z axis, teen axis x, y and z, lekin px ka diagram, to ye raha hamara p x का डायग्राम, दिस इज अ डायग्राम फॉर पी एक्स। दिस इज अ डायग्राम फॉर, देखो दो लोब्स है, एक लोब ये दूसरा लोब, तो दो लोब को ज्वाइन करोगे तो क्या मिलेगा हमें, डंबेल शेप मिलेगा। तो पी ऑर्बिटल्स हैव अ डंबेल शेप, दिस इज अ डायग्राम फॉर पी वाई। X, Y and Z, this is called as a PZ। तो हमारे पास तीन P orbitals है। देखो अगर कैसे पता चलेगा था, L का value अगर one रहेगा
L अगर 1 रहेगा तो M will have which value? Minus 1 to plus 1. Minus 1 to plus 1 passing through 0. So how many orientations are possible? How many orientations are possible? 3 orientations are possible. So P orbitals will have 3 orientations. Shape of the P orbitals is a dumbbell shape. P orbitals are labeled as what? Px, py, pz. So yeah, our diagram. Px, py, pz. Correct? और यहाँ पे भी अभी एम्प्टी स्पेस कैसे फाइंड आउट करना है कि दो पी ऑर्बिटल के बीच में, तो यहाँ पे वी कॉल देम एज अ नोडल प्लेन. नोडल प्लेन को ही क्या बोला जाता है? एंगुलर नोड. नॉर्मली वी कॉल एज अ नोडल प्लेन. नोडल प्लेन कैन बी कॉल्ड एज अ एंगुलर नोड द प्लेन. The plane where the probability of finding इलेक्ट्रॉन इज जीरो. मतलब कैसे होगा मालूम है? अगर मैंने ऐसे यहां से ये ऐसा अगर प्लेन रखा, ये प्लेन, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे रहेगा, बीच के पार्ट में इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा. इधर अगर ऐसा रहेगा, अगर ऐसा मैंने यहाँ पे ऐसा रख दिया, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा, बीच में इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, तो उसे हम लोग बोलते हैं नोडल प्लेन. सो द प्लेन वेयर the probability of finding electron is zero is called as the nodal plane. और nodal plane का formula कैसे है? देखो, number of nodal plane is given by with symbol L. Number of nodal plane is given by with symbol L. ये हमारा nodal plane का formula. So I can say here, for example, 2p orbital. 2p orbital. अगर हमारा एक 2p orbital है, तो 2p orbital के लिए n is equal to 2. p मतलब l is equal to 1. और number of nodal plane directly equal to l है, मतलब n का value का जरूरत ही नहीं यहाँ पे. So 2p orbital के लिए n equal to 2, l equal to 1. Therefore, L का वैल्यू 1 है. नंबर ऑफ नोडल प्लेन इज इक्वल टू L. तो यहाँ पे 1 है, तो 2p ऑर्बिटल के लिए एक ही नोडल प्लेन रहेगा. करेक्ट. सो नंबर ऑफ नोडल प्लेन फॉर 2p ऑर्बिटल इज 1. नंबर ऑफ नोडल प्लेन for 2p orbital is 1. Similarly, I will take the other example. For example, 3p orbital. 3p orbital matlab 3, n equal to 3. p matlab l equal to 1. तो 3p ऑर्बिटल के लिए नंबर ऑफ नोडल प्लेन कितने आएंगे? तो नंबर ऑफ नोडल प्लेन इक्वल, नंबर ऑफ नोडल प्लेन इज इक्वल डायरेक्टली इक्वल टू व्हाट? L. और यहाँ पे L का वैल्यू 1 है, तो नंबर ऑफ नोडल प्लेन इज 1. तो ये हमारे नंबर ऑफ नोडल प्लेन आ गए. तो नंबर ऑफ नोडल प्लेन का फॉर्मूला 1. प्लेन का मतलब कैसे होगा? इलेक्ट्रॉन, ये हमारा प्लेन रहेगा, तो इलेक्ट्रॉन ऊपर रहेगा, नीचे रहेगा, बीच में इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा. मतलब ऐसा ऐसा अगर है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ऊपर लोब रहेगा या नीचे लोब रहेगा, या ऐसा अगर है तो लोब यहाँ पे रहेगा या लोब, ये देखो डायग्राम, लोब लोब एक मतलब मेरे हाथ के लेफ्ट साइड में रहेगा या मेरे राइट साइड में रहेगा, तो बीच के पार्ट में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इधर इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा, तो इसलिए यहाँ पे एक ही नोडल प्लेन. So number of nodal plane is given by which formula? L. Correct.
अगर यहाँ पे स्पेरिकल नोड आपको कैलकुलेट करना है, आप स्पेरिकल नोड भी कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, लेकिन वो बाद में कैलकुलेट करेंगे। तो हमारे शेप ऑफ द पी ऑर्बिटल हो गया, पी ऑर्बिटल्स आर हैविंग अ डंबल शेप। हाउ मेनी पी ऑर्बिटल्स आर देयर? 3 पी ऑर्बिटल्स आर देयर, दे आर अलोंग द 3 एक्सिस, पी एक्स, पी वाई एंड पी जेड। ओके, ये हमारा पी ऑर्बिटल का शेप है, पी ऑर्बिटल्स आर डंबल शेप, पी एक्स, पी वाई, पी जेड। ओके, अभी हम लोग बात करेंगे शेप ऑफ द डी ऑर्बिटल। शेप ऑफ डी ऑर्बिटल, अभी डी ऑर्बिटल की बात करेंगे तो एल इक्वल टू टू, एल इक्वल टू टू मतलब विच ऑर्बिटल? डी ऑर्बिटल। अगर एल इक्वल टू टू लेंगे तो देखो यहां पे हमने किया था एल इक्वल टू टू, एल इक्वल टू टू, एल इक्वल टू टू मीन्स विच ऑर्बिटल? डी ऑर्बिटल। तो एल इक्वल टू टू मतलब डी ऑर्बिटल। If L equal to 2, if L equal to 2, then M will have how much value? What is the formula for M? Minus L to plus L, minus L to plus L. यहाँ पे will have your minus 2, minus 1, 0, plus 1 and plus 2. तो अगर L2 रहेगा, L2 रहेगा तो M will have how many orientations? So for d orbital, for d orbital, total number of orientations R5, for d orbitals total number of orientations are 5, मतलब हमारे पास 5 orientation है, 1 2 3 4 5, d5 ओरिए, मतलब अगर हमारा इलेक्ट्रॉन d orbital में रहेगा तो d ऑर्बिटल में कितने ओरिएंटेशन पॉसिबल है? 5 ओरिएंटेशन है। सो d ऑर्बिटल, फॉर d ऑर्बिटल टोटल नंबर ऑफ ओरिएंटेशन आर 5, एंड 5 ओरिएंटेशन आर शोन एज डी एक्स वाई, डी वाई जेड, डी एक्स जेड, डी एक्स स्क्वेयर माइनस वाई स्क्वेयर एंड डी जेड स्क्वेयर। ये जो हमारी फाइव ओरिएंटेशन, पी के लिए क्या नाम था? पी एक्स, पी वाई, पी जेड। वैसे डी के लिए नाम क्या रहेगा? डी एक्स वाई, डी वाई जेड, डी एक्स जेड, डी एक्स स्क्वेयर माइनस वाई स्क्वेयर एंड डी जेड स्क्वेयर। एंड द शेप of d orbitals are double double dumbbell shape। The p orbital का shape dumbbell shape था, but d orbital का shape कैसा रहेगा? Double dumbbell shape। The shape of the d orbital dumbbell shape, correct? ये हमारे d orbital का shape है। The shape of the d orbitals are double dumbbell shape. Okay, so double dumbbell shape. तो अभी सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग?
first the dxy, dyz, and dxz orbitals are present between the axis. बिटवीन द एक्सिस का मतलब देखे थे क्या मीनिंग, मतलब हम डायग्राम जब ड्रॉ करेंगे डी एक्स वाई डी वाई जेड एंड डी एक्स जेड ऑर्बिटल्स आर प्रेजेंट बिटवीन द एक्सिस, दीज ऑर्बिटल्स आर प्रेजेंट बिटवीन द एक्सिस. बिटवीन द एक्सिस का मतलब कैसे होगा, मैं डायग्राम ड्रॉ करूंगा यहाँ पे आई एम शोइंग एक्स वाई, एक्स वाई डबल डम्बल शेप, मतलब यहाँ पे एक डम्बेल आएगा यहाँ पे दूसरा डम्बेल आएगा, तो ये हुआ डबल डम्बेल शेप. और बिटवीन द एक्सिस ये दो एक्सिस के बीच में आ रहा है, तो ये रहा हमारा डी एक्स वाई डी एक्स वाई वाई जेड, तो ये लेबलिंग करूंगा मैं वाई, इसे लेबलिंग करेंगे हम लोग जेड. और बिटवीन द एक्सिस डबल डबल शेप, तो डी वाई जेड एक्स जेड एक्स जेड एक्स जेड, तो यहां पे आएगा एक्स एक्स जेड, सो दिस इज डी एक्स जेड. सी हियर, सो व्हाट आई हैव सेड हियर दैट डी एक्स वाई dyz and dxz orbitals are present between the axes, मतलब x और y के बीच में, y और z के बीच में, और यहाँ पे x और z के बीच में. But dx square minus y square and dz square are present on the axis. dx square minus y square and dz square are present on the axis. मतलब कैसे होगा, देखो मैं डायग्राम ड्रॉ कर दिया x, ये अगर हमारा x है और ये अगर हमारा y, तो x एक्सिस के ऊपर and y axis ke upar, this is a diagram for d x square minus y square. Aur dz square ka diagram thoda alag hai, x aise number y aur ye rahega z. aap labeling kaise bhi kar sakte ho, because all three axes are perpendicular to each other. तो ये हमारा x है, ये y और ये z है, और dz dz square, तो ये ऐसा डायग्राम आएगा d z square. देखो यहाँ पे डबल डम्बेल शेप है, ये भी डबल डम्बेल शेप है, ये भी डबल डम्बेल शेप है, और ये भी डबल डम्बेल शेप है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा अलग है. इसे बोलते हैं हम लोग डफ, d o u g h डफ नट शेप, मतलब यहाँ पे एक रिंग रहेगा, यहाँ पे एक रिंग रहेगा, मतलब सेंटर में एक रिंग रहेगा, और सेंटर में से कौन सा ऑर्बिटल जाएगा z, तो डफ नट शेप फॉर विच, दिस इज विच ऑर्बिटल डी जेड स्क्वायर. तो इतना ही ध्यान में रखना, हमारे पास पाई डी ऑर्बिटल्स है, कैसे डी ऑर्बिटल्स है देखे, यहाँ पे एल इज इक्वल टू टू, एल इज इक्वल टू टू मीन्स विच ऑर्बिटल डी ऑर्बिटल, अगर L 2 रहेगा तो M भी ले, हाउ मेनी वैल्यूज माइनस टू टू प्लस टू फाइव वैल्यूज आ दे. सो फॉर D ऑर्बिटल टोटल नंबर ऑफ ओरिएंटेशन आर फाइव, फॉर D ऑर्बिटल टोटल नंबर ऑफ ओरिएंटेशन आर फाइव, द फाइव ओरिएंटेशन आर शोन एज, उनके फाइव नाम क्या रहेगा, टी एक्स वाई
dy z x y y z z x and dx square minus y square and dz square. The shape of d orbitals are dumbbell shape, and out of the phi orbital, first three orbitals are present between the axes. Or last two orbitals are present along the axis. Okay. तो ये हमने देखा s orbital कैसे थे, हमारे spherical थे, p orbital हमारे कैसे थे, dumbbell shape थे, d orbital हमारे double dumbbell shape थे. s orbital spherical, p orbital dumbbell shape and d orbitals are double dumbbell shape. अभी यहाँ पे डी के लिए एक लास्ट पार्ट करेंगे, नोड्स कैसे कैलकुलेट करना है वो देखेंगे, नंबर ऑफ नोड्स कैलकुलेट कैसे करना है. हमें मालूम है नंबर ऑफ नोडल प्लेन, नंबर ऑफ नोडल प्लेन गिवन बाय विच फॉर्मूला, एल. Number of nodal plane are given by which formula? L. Correct. So now I'll say number of nodal plane for three D orbital के लिए nodal plane कितने रहेंगे? Number of nodal plane for 3D orbital. 3D matlab n equal to 3 and l equal to 2 means which orbital d or l 2 hai. Number of nodal plane equal to l. L ka value kitna aa raha hai? 2 aa raha hai. So therefore number of nodal plane for 3D orbital is 2. Similarly, we'll find out number of nodal plane for 4D orbit. 4D matlab n equal to 4. D मतलब L equal to 2, तो number of nodal plane. number of nodal plane for 4D orbital, number of nodal plane for 4D orbital, 4D orbital is L. L number of nodal plane का formula L है और यहाँ पे L का value 2 है, तो is equal to 2. तो हमने spherical nodes के बारे में देखा, spherical nodes के लिए formula क्या था, N minus L minus 1. नोडल प्लेन के लिए फॉर्मूला क्या था, एल. तो अभी हमें एक और एक फॉर्मूला हमारे पास है, टोटल नंबर ऑफ नोड्स, टोटल नंबर ऑफ नोड्स आर गिवन बाय विच फॉर्मूला, एन माइनस वन. ये वन है, टोटल नंबर ऑफ नोड्स आर गिवन बाय विच फॉर्मूला, एन माइनस वन. टोटल नंबर ऑफ नोड्स आर गिवन बाय फॉर्मूला एन माइनस वन. Now I'll write here for 2p orbital. For 2p orbital, calculate total number of nodes. देखो अगर 2p orbital है तो number, total number of nodes का formula क्या है, n minus 1, तो n का value 2 है, 2 minus 1 करो तो 1 ही आ जाएगा. लेकिन हम लोग चेक करते हैं, first we'll see the spherical
और रेडियल नोड, स्पेरिकल और रेडियल नोड का फॉर्मूला एन माइनस एल माइनस वन टू पी, टू पी का मतलब एन इज इक्वल टू टू एंड पी मतलब एल इक्वल टू वन, टू पी एन इक्वल टू टू, एन इक्वल टू टू एंड पी, पी मतलब एल इज इक्वल टू वन, दोनों स्पेरिकल नोड का फॉर्मूला क्या है, एन एन इज इक्वल टू टू माइनस एल, एल इज वन माइनस वन, तो नंबर ऑफ स्पेरिकल नोड्स आर जीरो। देखो यहाँ पे एन माइनस एल माइनस वन, एन माइनस एल माइनस वन, एल का वैल्यू वन था, माइनस वन माइनस वन माइनस, नंबर ऑफ स्पेरिकल नोड जीरो, नंबर ऑफ नोडल प्लेन इज एल, और एल का वैल्यू कितना रहे वन, तो नोडल प्लेन वन। और अभी हम लोग चेक करेंगे दैट टोटल नंबर ऑफ नोड, टोटल नंबर ऑफ नोड, एंड टोटल नंबर ऑफ नोड इक्वल टू क्या आएगा, फॉर्मूला एन माइनस वन, व्हाट इज वैल्यू ऑफ द एन, टू माइनस वन इन वन। तो देखो यहाँ पे स्पेरिकल नेट, स्पेरिकल नोड्स हमारे पास कितने थे, जीरो, नोडल प्लेन हमारे पास कितने थे, वन, तो जीरो प्लस वन ऐड करोगे तो टोटल कितना आएगा, जीरो, स्पेरिकल नोड जीरो, नोडल प्लेन वन, जीरो प्लस वन, तो टोटल नंबर ऑफ नोड्स कितने आ जाएंगे, वन, टोटल नंबर ऑफ नोड्स आर इक्वल टू वन। ओके, और एक एग्जांपल इसके बारे में, टोटल नोड्स वाले के एग्जांपल करते हैं। फॉर 3s ऑर्बिटल, 3s ऑर्बिटल कैलकुलेट टोटल नंबर ऑफ नोड्स, फॉर 3s ऑर्बिटल कैलकुलेट टोटल नंबर ऑफ नोड 3s ऑर्बिटल, तो यहाँ पे 3s का मतलब n इक्वल टू थ्री, एल इक्वल टू जीरो, एल इक्वल टू जीरो मीन्स विच ऑर्बिटल, s ऑर्बिटल, फर्स्ट स्पेरिकल और रेडियल नोड n माइनस एल माइनस वन, n इज थ्री, एल इज जीरो माइनस वन इज इक्वल टू टू, नोडल प्लेन इज एल, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द एल, जीरो, नोडल प्लेन इज जीरो, टोटल नोड कितने आ जाएंगे, टू प्लस जीरो टू, अब देखते हैं टोटल नोड, टोटल नोड, टोटल नोड इज इक्वल टू एन माइनस एल माइनस वन, एन माइनस एल माइनस वन, तो टोटल नोड इज इक्वल टू एन थ्री, सॉरी सॉरी, टोटल नोड का फॉर्मूला एन माइनस वन, एन इज थ्री, थ्री माइनस वन, तो टोटल नोड को देखो यहाँ पे, अगर स्पेरिकल नोड्स हमारे पास टू है, नोडल प्लेस हमारे पास जीरो है, तो दोनों ऐड करोगे तो कितना मिलेगा, आंसर टू, और टोटल नोड भी हमारे पास कितने आ जाएंगे, टू, टोटल नोड भी हमारे पास आ जाएंगे टू। और लास्ट फॉर थ्री डी ऑर्बिटल कैलकुलेट टोटल नंबर ऑफ नोड्स, लास्ट 3D ऑर्बिटल के लिए टोटल नंबर ऑफ नोड्स कैलकुलेट करो, 3D, 3D का मतलब n इज इक्वल टू 3 और l इज इक्वल टू 2,
रेडी के लिए कितने नोड्स आएंगे, तो फर्स्ट स्फेरिकल और रेडियल नोड n माइनस l माइनस वन n थ्री एल टू एंड माइनस वन इक्वल टू जीरो. स्फेरिकल नोड आर जीरो, नोडल प्लेन इक्वल टू एल, एल इज इक्वल टू टू. स्फेरिकल नोड्स हमारे पास जीरो आ गए, नोडल प्लेन हमारे पास टू आ गए. टोटल नंबर ऑफ नोड्स एन माइनस वन, व्हाट इज एन, थ्री, थ्री माइनस वन इक्वल टू टू, करेक्ट. तो दोनों अगर ऐड करोगे जीरो प्लस टू टू, तो जीरो प्लस टू टू, तो मतलब एम्प्टी स्पेस. अगर हम लोग कोई भी एटम का स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो एम्प्टी स्पेसेस बीच बीच में कितने रहेंगे वो भी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं. हमारे पास एम्प्टी स्पेसेस दो तरह के हैं, स्फेरिकल और रेडियल नोड, और दूसरे एक है स्फेरिकल और नोडल रेडियल नोड, और दूसरा कौन सा है, नोडल प्लेन है. तो दोनों अलग अलग तरीके के, हम लोग दोनों अलग अलग तरीके के नोड्स कैलकुलेट कर सकते हैं, और नंबर ऑफ नोड्स भी कैलकुलेट कर, टोटल नंबर ऑफ नोड्स भी कैलकुलेट कर सकते हो. कैसे, आइदर बाय यूजिंग द फॉर्मूला एन माइनस वन, और नहीं तो क्या करोगे, स्फेरिकल नोड्स फाइंड आउट करो, नोडल प्लेन फाइंड आउट करो, दोनों को ऐड करो, जीरो प्लस टू टू, तो यहाँ पे टू आ रहा है, करेक्ट. तो हमने क्या देखा आज के लेक्चर में, हमने क्या देखा, शेप ऑफ द ऑर्बिटल देखा, शेप ऑफ द एस ऑर्बिटल, shape of the p orbital and shape of the d orbital. S orbitals are spherical in shape, p orbitals are dumbbell shape, d orbitals are double dumbbell shape. S orbital एक ही है, spherical है, p orbital तीन है, कौन से तीन p orbital है, px, py, pz, और d orbital कितने, 5d orbital है, कौन से 5d orbital है, dxy, dyz, dzx, dx square minus y square and dz square. तो ये हमारे पास f orbital के बारे में हमें study नहीं करना है, f orbital का shape और f orbital के बारे में study नहीं करना है, correct. तो हमें तीनों orbital के बारे में study करना था, s orbital, p orbital and d orbital, और उनके बीच में पाए जाएंगे node. node मतलब ऐसा region जहाँ पे हमें electron नहीं मिलता है. ज्या भागामध्ये आपल्याला इलेक्ट्रॉन मिळत नाही त्या भागाला काय मिळतो, आपण नोड म्हणतो. नोड दोन प्रकारचे आहेत, कोणते दोन प्रकारचे नोड्स आहेत, स्फेरिकल नोड अँड नोडल प्लेन. ओके, सो विथ दिस आय विल स्टॉप इट ओवर हियर. नेक्स्ट लेक्चर वी आर डूइंग अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपिक. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी आर डूइंग व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपिक, सो प्लीज डू नॉट रिमेन ऍबसेंट फॉर फ्रायडे लेक्चर. ओके, डोंट रिमेन ऍबसेंट. कुछ डाउट है, आपको कुछ पूछना चाहते हो.